हेलो मिस तन्वी। तन्वी जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया हूँ। तो चलिए तन्वी जी, देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ मैं। कि आदत बदल दूँ कैसे तेरे इंतज़ार की, ये बात अब नहीं है मेरे इख्तियार की। कि आदत बदल दूँ कैसे तेरे इंतज़ार की, ये बात अब नहीं है मेरे इख्तियार की। देखा भी नहीं तुझ पे फिर भी याद करते हैं, कि देखा भी नहीं तुझे फिर भी याद करते हैं। बस ऐसी ही खुशबू है दिल में तेरे प्यार की, कि ऐसी ही खुशबू है बस दिल में तेरे प्यार की।